पटेट निकल कर आ गई है ये सत्ताधारी सरकार फंसकर खड़ी हो गई है साथ में चुनाव आयोग पर भी उंगलियां उठ सकती हैं दोस्तों लपेटे में आ सकता है चुनाव आयोग भी सबसे बड़ी और सनसनीखेज खबर निकल कर आ गई है दरअसल ये सरकार तीन राज्यों में किस तरीके से अपनी सत्ता लेकर आई है उसका खुलासा हो गया है आप सभी जब जानेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे पहले से ही सब कुछ डिसाइड करके रख दिया गया था दोस्तों पहले से ही सब चीजें डिसाइड थी कि किस तारीख को कौन सी स्टेट के चुनाव होने वाले हैं और कौन कौन सी स्टेट में जो चुनाव है उसके बाद ईवीएम स्ट्रोंग रूम में रखने का कितना टाइम उनको दिया जाना चाहिए सब कुछ पहले से फिक्स था सबसे बड़ी खबर आपने किसी भी चैनल पर अभी तक ये बड़ी अपडेट नहीं देखी होगी मैं वादा करता हूँ जी हाँ आप सभी को बता दे कि कांग्रेस अब लगातार इसके अंदर सरकार पर आरोप लगा रही है कि जब ईवीएम की गिनती शुरू हुई उस समय ये सत्ताधारी सरकार फंस खड़ी हो गई है साथ में चुनाव आयोग पर भी उंगलियां उठ सकती हैं दोस्तों लपेटे में आ सकता है चुनाव आयोग भी सबसे बड़ी और सनसनी खेज खबर निकलकर आ गई है दरअसल सरकार तीन राज्यों में किस तरीके से अपनी सत्ता लेकर आई है उसका खुलासा हो गया है आप सभी जब जानेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे पहले से ही सब कुछ डिसाइड करके रख दिया गया था दोस्तों पहले से ही सब चीजें डिसाइड थी कि, कि किस तारीख को कौन सी स्टेट के चुनाव होने वाले हैं और कौन कौन सी स्टेट में जो चुनाव है उसके बाद ईवीएम स्ट्रॉन्ग रूम में रखने का कितना टाइम उनको दिया जाना चाहिए सब कुछ पहले से फिक्स था सबसे बड़ी खबर आपने किसी भी चैनल पर अभी तक यह बड़ी अपडेट नहीं देखी होगी मैं वादा करता हूं जी हाँ आप सभी को बता दे कि, अब लगातार, सरकार पर लगा रही है कि जब ईवीएम की गिनती शुरू हुई उस समय पर कांग्रेस पिछड़ती चली गई यानी कि जब पोस्टल जो मतपत्र थे यानी कि डाक मतपत्र जो वोट थी उनकी जब गिनती हो रही थी बैलेट पेपर वालों की तब कांग्रेस आगे चल रही थी 190 प्लस सीटों में बढ़त के साथ चल रही थी लेकिन जैसे ही ईवीएम आई उस समय पर बिल्कुल पिछड़ती चली गई है कांग्रेस सरकार सबसे बड़ी खबर संसदीय खबर लेकर आए हैं सबसे पहले आपको स्क्रीन पर हम दिखाते हैं उसके बाद विस्तार पूर्वक बताएंगे आखिरकार मसला क्या है देखिए स्क्रीन पर दोस्तों आप यहां पर देख रहे हैं कि अभियान से ने बताया कि मध्य प्रदेश पोस्टल में पोस्टल बैलेट की काउंटिंग में कांग्रेस को एक प्लस सीट मिल रही थी लेकिन जैसे ही ईवीएम की वोट की काउंटिंग शुरू हुई तो बीजेपी ने बढ़त बनाना शुरू कर दिया इसका मतलब है कि वोट डालने के बाद ईवीएम में कुछ खेल हुआ है जी हाँ यहां पर आपको साफ साफ दिख रहा है कि जब पोस्टल जो मतपत्र थे उनकी गिनती हो रही थी जो बैलेट पेपर के जरिए वोट डाली जाती है दोस्तों उनमें जब पता चला कि कांग्रेस बढ़त के साथ आगे आगे चल रही है और पूर्ण रूप से जो एग्जिट पोल थे ओपिनियन पोल थे उसमें गोदी मीडिया भी कह रहा था कि अब की बार कांग्रेस की सरकार लेकिन जिसके बावजूद जब रिजल्ट आई जब ईवीएम की गिनती शुरू हुई उस समय पर बड़ा खेला हो गया उस समय पर सभी खदे पार हो गई इस तानाशाही सरकार ने सारी हदे पार कर दी दोस्तों जी हाँ आगे देखिए इस रिपोर्ट में क्या लिखा है मध्य प्रदेश में वोटिंग सत्रह नवंबर को हुई छत्तीसगढ़ में वोटिंग सात नवंबर और सत्रह नवंबर को हुई राजस्थान में पच्चीस नवंबर को हुई और तेलंगाना में तीस नवंबर को वोटिंग हुई है दोस्तों इन तारीखों में बहुत कुछ झोलमेल है यदि आपको नजर आ गया तो ठीक है वरना मैं बता देता हूं आप सभी एक चीज देखिए छत्तीसगढ़ में मध्य प्रदेश में राजस्थान में बहुत पहले चुनाव हो गए दोस्तों यानी कि वहां पर चुनाव होने के बावजूद जो ईवीएम थी उसको काफी रेस्ट मिल गया था काफी दिनों का रेस्ट उसको फरमा दिया गया जिसमें कुछ भी हो सकता लेकिन तेलंगाना जिसमें तीस तारीख को चुनाव हुए जिसमें टाइम मिला ही नहीं उसमें कांग्रेस जीती है यह चीज आप समझ सकते हैं दोस्तों ये बड़ी खबर है यह चीज आपको कहीं पर भी नहीं दिखाई होगी जो मैं आपके सामने लेकर आया हूं आखिरकार असली वजह कांग्रेस की हार की रही क्या है असली वजह ये रही है कि और जो तीन स्टेटों में भाजपा प्रचंड बहुमत से विजयी हुई है उन तीन राज्यों में ईवीएम को काफी दिन का रेस्ट मिल गया दस से पंद्रह पंद्रह दिन का रेस्ट ईवीएम को मिला है उसके बीच जो हुआ है आप समझ सकते हैं कुछ खबरें भी निकल कर आ रही थी बीच बीच में कि ईवीएम को स्टोर रूम को खोलकर वोटों के साथ ये किया जा रहा है या फिर ईवीएम वहां मिली या बहुत सारी खबरें थी दोस्तों शायद चुनाव आयोग से वो नजरअंदाज हो गई होंगी या फिर चुनाव आयोग ने जान पूछकर उन पर कोई जो है एक्शन नहीं लिया लेकिन अब पता चल गया कि आखिरकार घोटाला कहां हुआ है आगे इस वीडियो में इस खबर में देखिए दोस्तों तेलंगाना को छोड़कर मध्य प्रदेश राजस्थान छत्तीसगढ़ में मतदान और वोट काउंटिंग में छब्बीस दोस्तों छब्बीस दिन और सोलह दिन का अंतर रहा है ये एक इतना बड़ा अंतर है कि इसमें छेड़खानी का आदेश सबसे ज्यादा होता है दोस्तों जी हाँ अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि ईवीएम में कुछ गड़बड़ की गई है दोस्तों आप सभी को बता देते हैं कि लगातार ये आरोप भी लगाए जा रहे हैं कांग्रेस की तरफ से कि जो मध्य प्रदेश के अंदर जो भी जो चुनाव आयोग था या वहां पर जो अधिकारी थे वे मामा शिवराज के ही चाहते थे और उनके रिश्तेदार संबंधी बताए जा रहे हैं दोस्तों और इसी बीच पर बहुत बड़ा खेला हुआ है। इन तीन में जहां पर सरकार अपना पर बड़ा डाली जाती है उन तारीखों पर नजर डाली जाती है तो दोस्तों पता है चलता आखिरकार उन तारीखों में ही बहुत बड़ी सादिश छिपी हुई है उन तारीखों से ही बहुत बड़ी बू आ रही है दोस्तों जो तारीख चुनाव के लिए निर्धारित की गई थी आप ये चीज समझ सकते हैं मैं जानता हूं आप चीज ये समझ रहे होंगे कि आखिर दे आखिरकार गड़बड़ हुई कहाँ है दोस्तों कांग्रेस की दिग्विजय तरफ से क्या कहा गया है किस तरीके से बताया गया है कि जब पोस्टल बे, जो बैलेट पेपर है उनकी जब मतगणना चल रही थी तो उस समय पर हमारी सरकार अच्छी खासी बढ़त के साथ थी लेकिन ईवीएम की मतगणना जैसे ही शुरू हो गई तो सरकार खिसक पीछे चली गई क्या कहा है देखिए दिग्विजय सिंह ने कहा कि पोस्टल अगर बैलेट के जरिए कांग्रेस को वोट देने वाले और हम पर भरोसा जताने वाले सभी मतदाताओं को धन्यवाद तस्वीरों के आंकड़ों में एक प्रमाण है कि जो यह बताता कि पोस्टल बैलेट के जरिए जो जारी हमें यानी कांग्रेस को एक सौ सीटों पर बढ़त है जबकि इनमें से अधिकांश सीटों पर ईवीएम काउंटिंग में हमें मतदाताओं का पूर्ण विश्वास नहीं मिल सका यह भी कहा जाता है कि जब तंत्र जीतता है तो जनता हार जाती है हमें गर्व है कि हमें जमीनी कार्यकर्ताओं ने जी जान से कांग्रेस के लिए काम किया और लोकतंत्र के प्रति अपना विश्वास को पुख्ता किया यहां पर दिग्विजय सिंह ने एक बहुत बड़ी बात कह कह दी है उन्होंने दिया कि जिस तरीके से बैलेट पेपर पर चुनाव हुए हैं तो हमारी जीत निश्चित है जितना प्यार हमें दिया गया है जो भी बैलेट पेपर से चुनाव हुए सब हमारे हमारे खाते में आए एक सौ निन्यानवे सीटों की बढ़त के साथ हम चल रहे थे लेकिन ईवीएम के साथ क्या हुआ उन्होंने यह भी कहा कि जब तंत्र जीतता है तो ये जनता हार जाती इस चीज से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे देश के अंदर तंत्र जीता और ये राजतंत्र जीता है और जनता हार गई है दोस्तों क्योंकि एक मशीनगरी के सामने किसी का कुछ नहीं चलता और दिग्विजय सिंह ने यहां पर साफ कर दिया कि ईवीएम में कहीं ना कहीं बड़ी गड़बड़ हुई है और जो गड़बड़ शायद किसी की आंखों में ओझल करने के लिए काफी थी कि रिजल्ट परिणाम को कैसा बदला जाए चुनाव आयोग चुप है सुप्रीम कोर्ट तक सब लोग जाने की कह रहे हैं और अब इस पर ईवीएम पर लगातार आरोप लगा रहे हैं और विद सबूत आरोप लगा रहे हैं ये नहीं कि कुछ भी कह रहे हैं विद सबूत सब लेकर आ रहे हैं कि किस तरीके से बैलेट पेपर पर जो चुनाव हुए हैं उन कर्मचारियों के जो चुनाव में ड्यूटी पर तैनात थे उनके बैलेट पेपर पर चुनाव हुए तो किस प्रकार से उन अधिकारियों के चुनाव से हम बढ़त के साथ थे लेकिन ईवीएम ने हमें जो ईवीएम है उसने हमें हरा दिया ये कहना कांग्रेस का दोस्तों अब दो की बात उठ खड़ी हुई है क्या दो में भी ईवीएम से चुनाव होंगे दोस्तों क्या 2024 में भी इसी तरीके से सब कुछ पहले से सेट रहने वाला है बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं जनता के मन में भी विपक्ष के मन में भी लेकिन इनका सोल्यूशन क्या होगा अब क्या सुप्रीम कोर्ट कोई एक्शन लेगा क्या चंद्रचूड जी इस पर कोई एक्शन लेंगे सुप्रीम कोर्ट क्या कहेगा? बहुत सारी बातें खड़ी होती हैं। लेकिन दो हजार चौबीस में अगर से चुनाव होते हैं तो यह तानाशाही सरकार ही आएगी कोई इनको हटाने वाला पैदा नहीं हुआ अगर ईवीएम से चुनाव हुए तो बात आती है बैलेट पेपर से अगर बैलेट पेपर से चुनाव होते हैं तो निश्चित रूप से कांग्रेस सरकार प्रचंड बहुमत के साथ हमारे देश की गद्दी पर बैठ जाएगी आप सभी का इसके बारे में क्या कहना है पूरी रिपोर्ट मैंने आपको बताई है विद प्रूफ आपको दिखाई है कि किस तरीके से तारीखों में क्या झोलमेल था सब कुछ सेट था किस तरीके से ईवीएम की गिनती शुरू होते ही कांग्रेस आरती चली गई दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा हम आपके साथ जुड़ते रहेंगे और हर वो बड़ी खबर लेकर